बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गांव में एक मेहनती धोबी रहता था। उसका जीवन सरल लेकिन व्यस्त था। हर दिन वो नदी के किनारे खड़े होकर कपड़े धोता, जबकि उसके पास एक आलसी लेकिन चतुर गधा था। गधे की आंखों में हमेशा एक शरारती चमक होती थी, लेकिन काम करने का मन कभी नहीं करता था। जब धोबी उसे भारी कपड़े लादता, तो गधा एक लंबी सांस भरता और धीरे धीरे चलता, जैसे कि उसे अपने भाग्य पर तरस आ रहा हो। उसकी सोच में हमेशा एक सवाल होता, क्या कोई तरीका है जिससे मैं इस काम से बच सकूं? एक दिन जब गधा घर लौट रहा था, उसकी नजर एक हरे भरे खेत पर पड़ी। खेत में ताजा और रसीली सब्जियां लहलहा रही थीं। उसकी आंखों में शरारत की चमक आई। उसने सोचा, काम के बाद थोड़ा मजा भी होना चाहिए। रात को जब सब सो रहे थे, वो चुपके से खेत में कूद गया और ताजे सब्जियों का आनंद लेने लगा। ढीचू ढीचू, मैं राजा, ये खेत है मेरा ताजमहल। वो खुशी से गाने लगा। उसकी मस्ती का कोई ठिकाना नहीं था, लेकिन पास ही एक चालाक लोमड़ी थी, जिसने गधे की गाने की आवाज सुनी। वो तुरंत दौड़कर आई और गधे को चेतावनी दी, अरे मूर्ख, गाना बंद कर, वरना किसान आ जाएगा। लेकिन गधा अपनी आवाज पर गर्व करते हुए और भी जोर से गाने लगा, मैं सिंगिंग सुपरस्टार हूँ। उसकी आत्मविश्वास ने लोमड़ी का सिर पकड़ लिया और वो वहाँ से भाग गई। तभी किसान की नींद टूट गई। उसने गधे की आवाज सुनी और गुस्से से बाहर आया। उसके हाथ में एक बड़ा डंडा था। गधे को अपनी गलती का एहसास हुआ, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। किसान ने उसे खेत से बाहर भगाना शुरू कर दिया। गधा डर के मारे तेजी से भागा, लेकिन उसके दिल में पछतावा था। क्या मैंने सही किया? वो सोच रहा था और उसकी आंखों में आंसू थे। घर लौटते समय गधा लंगड़ाते हुए धोबी के पास पहुंचा। उसने अपने आलस्य और लालच के बारे में सोचा और यह महसूस किया कि मजे की भी एक हद होती है। अब मैं कभी भी लालच नहीं करूंगा, उसने मन में ठान लिया। धोबी ने उसे देखकर हंसते हुए उसकी पीठ पर हाथ फेरा। गधा शर्मिंदा होकर मुस्कुराया और अपनी पूंछ हिलाने लगा। इस घटना ने उसे एक महत्वपूर्ण सबक सिखाया था, लालच और बेवकूफी का नतीजा हमेशा बुरा होता है। इस प्रकार गधे ने समझा कि काम के साथ साथ जिम्मेदारी भी आती है और कभी कभी खुश रहने के लिए हमें अपनी सीमाओं का ध्यान रखना चाहिए। गांव में सब कुछ फिर से सामान्य हो गया, लेकिन गधे का दिल अब एक नई समझ के साथ भरा हुआ था।